पंछियों की ऐसी आवाज जो रात को सुनोगे तो आपकी पेंट भी गीली हो सकती है। नंबर 1, समुद्र में रहने वाला ये लोन बर्ड। अगर इसकी आवाज कोई रात को सुन ले तो उसकी पेंट भी गीली हो सकती है। कसम से यकीन नहीं हो रहा तो इस आवाज को सुनो। नंबर 2, लायर बर्ड। इसकी आवाज को तो समझना ही मुश्किल है क्योंकि ये बहुत तरह की आवाज निकालता है, एक कैमरे से लेकर बच्चों की रोने की आवाज तक। नंबर 3, ये है सुबेल बर्ड, जिसकी आवाज सुनकर आपको ऐसा लगेगा कि कोई AK-47 चला रहा हो।